नाज़रीन सिंध महान कवि शेख अयाज की वर्सी के मौके से हाला में संदस मज़ार से तकरीब मुनद कई वही इन हवा से तफसील ऐसू अल्ताफ मेमुन की रिपोर्ट में। नाज़रीन सिंध के नामवर शायर सिंध के नाले वे कवि शेख अयाज की अज टेवी वर्सी जो तकरीबात भिटाई के नगरी में जारी संदस आखिरी आराम गाह करार कंदी से अस मौजूद आयो जिते संदस टेवी वर्सी जो तकरीबात जारी मुख्तलिफ अदीब दानिश्वर ए शायर इतने शरीक आन शेख अयाज के लफ्जन सुर भेटा पेश की भी वे संदस टेवी वर्सी अजो है सो उनो ढी है इतने मुख्तलिफ अदीब मौजूद उन गाल बोल क्यों शेख अयाज के विछोड़े के जोड़ोक टेवी वरी गुजरी चुका है तो वो उनकी याद के उनो इल्मी अदबी पोरियो है उनके किए दिसन था उनके कड़े तरीके से जो शेख अयाज के भेटा पेश करना। शेख अयाज सदिन जो सृजनहार असाजे माजी जो मणियार हाल जो तर्जुमान ए मुस्तकबिल जो नकीब शायर है। संदस वफात के टेवी साल गुजरी वह पर असि ये महसूस क्यों था जन टेवी लम्हा भी को गुजरिया विछड़ो जरूर है पर असा का विसरियो ना है। शेख अयाज लिखो है तो मां मुझी शायरी सिंध जो वजूद खतरे में होजे मुझी शायरी उनके कम अचे सदन तक जिंदा नब रहे तो मुख्य उनकी परवाह ना है मन उन शायरी के सिंध से मनसूब कर छो पी तो समझा तो उनके तखलीक की उनके ख्याल की यही वही कामयाबी है तो सुबह का नौजवान जहाँ टोला हम असर मान टोला आम शहर जहाँ टोला अदीबन जहाँ टोला पांजे पांजे मुँह अची उनके ट्रिब्यूट पेश पा कन को लफ्जन की भेट है के गुलन की भेट है शायरी की भेट है तो यही समझा तो सारी वही कामयाबी है। बो मुझी नज़र में एक सियासी कारकुन तौर उनकी वही कंट्रीब्यूशन यह है तो उन सजी आलमी लिटरेचर के पढ़ंदे उनका इंस्पायर थन्दे वतन की गाल के न छो मान की गाल के न छो नसर नवीस तमाम बेहतरीन हो घो कर शायरी कवर थी थे जैमें उनको बरसात अखबार वो सजो दौर उन आत्मकथाओं तो अज आउं समझा तो उनके इन ही कमिटमेंट के कर कंट्रीब्यूशन के कर सिंध वरी जमाए आउं खेस सुख सलाम पेश तो शेख अयाज जो है वी सदी तमाम अहम तरीन कॉम्प्लिकेटेड सदी कायाबल सदी हुई उन्हें सारी साइंस में बेन फील्ड्स में सियासत में वाड़ा इनकलाब आता उन सदी जो वो सा शायर है उन एडा जबरदस्त किस्म जहाँ ट्रेंड सेंटर ट्रेंड सेट कया जे उन सिर्फ शाह लतीफ़ साहब भी कर सको तो ही अहम तरीन शायर है वो शायर है उनके जाहिर जिंदा रखने के लिए उनके याद करने के जरूरी है तो उनकी शायरी के पढ़ो वे उनके गाया वो दौलतपुर वेचो गोठान जो